नमस्कार दोस्तों आज सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल पर आज मैं आपको बताऊंगा वॉशिंग मशीन के ड्रायर की मोटर जैसे कि वो जो सुखाने वाली होती है जो उसको खोले गए क्योंकि एक दो ने मुझे बोला कि भैया मेरी आईडी पे मैसेज डाल के कि ऐसे ऐसे मैं आज मोटर मैंने खोलना चाहिए तो मेरे तो मोटर ने खुल ली है तो मैंने उस चीज़ के लिए फिर मैंने सोचा चलो एक वीडियो बनाई जाए उन्होंने मुझे कमेंट किए थे तो दूसरी एक वीडियो बनाई है जिसके अंदर मैंने आपको बताया है कि ख़राब हो तो चेक कैसे करें और आज मैं आपको बताता हूँ ये खोले कैसे ड्रायर ड्राइवर के तो शुरुआत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल अपने वीडियो का देखिए मैं सबसे पहले आपको दिखाना चाहता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या आती है ये देखिए सामने ये देखिए अभी दिखाता हूँ रुकिए आ जा भाई तेरी भी कमी थी पे नीचे दो नट लगे हुए इसमें एक आपको दिखाता है। ऐसे दिखने रहा ये देखिए ये दो नोट दिख रहे हैं आपको ये इसमें जो ऊपर वाला है उसको हमें अभी खोलना है और दूसरे वाले में अभी है ना हमें इसमें कुछ फंसाना पड़ेगा जिस जिससे खुलती है ऐसे आप खोलना चाहोगे तो नहीं खुलेगी तो इसके लिए हम क्या करें सबसे पहले इस वाले को खोलेंगे नट को है ना तो देखिए अभी खोल के दिखाएंगे इसमें लगती है दस नंबर की गोटी ये देखिए ये दस नंबर की गोटी है इतनी बड़ी होनी चाहिए तब जाके आप ये खोलेगी ठीक है तो ये ऊपर वाला नट है जो इसका ये वाला ये देखिए ये ऊपर ये वाला ये वाला इसमें हमने लड़ाई चा इसको ऐसे खोल देंगे ठीक है पूरा खोल देंगे इसको ये खुल गया देखिए इस, इस ये निकाल लिया इसमें से अब ये जो दूसरा जो नट है ऐसे हमें भी खोलना है मगर अभी नहीं खोलेंगे पहले इसके ना ये ये रबड़ से के लगे हुए हैं ये चीज़ ये इस मोटर को पहले इसको इसमें से हटाएंगे है ना तभी ये निकलेगी इसमें से हटा देते हैं इसको तो ऊपर से ये ड्रायर का हमने वो खोल दिया है ठीक है तो इसको हटाने के लिए अभी क्या करना हमें सबसे पहले हम इसको खोलेंगे पेचकस से उसको निकालने तो खोलने के लिए पेटकस का यूज करना पड़ेगा हमें पेतकस लगाएंगे लॉक होते इसमें और को खुल जाएगी और कम नहीं थी प्रेशर कुकर तो ये देखिए मैंने एक को इसको खोल दिया ये ये निकल गया ही देखिए अब एक और दूसरा निकालते हैं इसमें ये लोक से होते हैं लोक को पेचकसों से निकल जाते हैं दूसरा भी निकल गया अब एक तीसरा एक और है पीछे उसको भी निकालना है तो इसमें थोड़ा तो सा ऐसे करना पड़ेगा इसको ये ऐसे ही खुलती है इस पर ऑप्शन नहीं है हमारे पास इसको खुलना ऐसे ही खुलना पड़ेगा इसको ये भाई तीनों निकल अब हमें क्या करना है ठीक है ये मोटर हमारी हो गई फ्री अब फ्री ये ऐसे करके देखेंगे ये ऐसे निकल जाएगी ठीक है नहीं तो ऐसे तो निकलती ही नहीं है आपको क्या करना है वो जो दूसरा वाला बोल्ट था उसका उसमें ये चाभी फंसा है ठीक है और ये चाबी यहाँ पे अटक जाएगी मशीन में यहाँ कहीं में अटका दो ये अटक जाएगी है ना अटक गई अब हमें क्या करना है ऊपर से ये जो इसका ड्रायर का जो टब है उसको घुमाना है देखिए इसको हम घुमाएंगे ऐसे करके और मोटर को थोड़ा सा छोड़ती है हम देखते शायद निकल गई है ये देखिए अब दिखाता हूँ मैं आपको ये देखिए मोटर निकल गई वो डंडा लग हो गया है ना तो ऐसे ही निकलती है ये इसको घुमाना पड़ता है ऊपर से पकड़ के जब ना निकले और उसको नट में है ना ये फंसानी पड़ेगी इसका हम बाहर निकाल लेते हम ठीक है अब ये होता है इसका ये ब्रेक का ये ये टूटा हुआ है जो आपने देखा होगा कभी ढक्कन खोलते हैं हम ऐसे लगा होता है ये ऐसे जब हम ढक्कन खोलते हैं तो ये मोटर रुक जाती है चलते चलते तो ये यहाँ पे स्प्रिंग इसमें लगा रहता है ये वाला स्प्रिंग ख़राब है ये तो जैसे हम ढक्कन खोलते हैं ये आके स्प्रिंग इसको खींचता है ये यहाँ से हो जाता है और हम ढक्कन बंद करते थे, थे तो ये पीछे खींच जाता है यहाँ पे ऐसे इतना गैप आ जाता है मगर जब हम ढक्कन खोलते हैं तो ये ब्रेक लगाया जब भी आपने देखा होगा एकदम तब तो मोटर उग जाती है अभी और इसको फिर ये इसका ये खोल के अब ये मोटर चेंज होएगी तो इसको इसका नटे भी ये खोल लेते हैं ये खुल गया वैसे ये खुल गया ये नट भी खुल गया ये निकल गई अब इसमें से ये प्लेट खोल लेंगे हम तीन पेच चाहिए पेज खोल के वापिस ऐसे ही लगाने होते हैं खोल पे। मोटर चेंज हो जाएगी और वापस फिर आपको ऐसे ही करना है और मोटर को ऐसे ही लगाना जैसे मैंने आपको खोल के दिखाई है बस और आपको कनेक्शन करने तो आप पता ही होगा दूसरी वीडियो देख लेना मेरी उसमें आपको जाएगा तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट कर देना और बहुत हो सब्सक्राइब भी कर लेना तो पेज खुल गए ये हो गए और ये तीसरा पेज है तो गया ठीक है आपको बता देता हूँ इसमें पीली मैन होती है ज़्यादातर और रेड होती है जो उसकी होती है तुम्हारे कंडेंसर में जो लगेगी दोनों तो रेड कंडेंसर में लगती है और करंट आता है जो वो नीली में आता है एक करंट का हमारा जो करंट के तार देंगे इसमें एक नीली में देंगे और एक पीली में देंगे जैसे कि दो तो मेन करंट तक के तार लगाने पर और ये होता है कंडेंसर की जैसे कि आपने पंखे में देखा होगा पंखे वगैरह में तो आपको ये चेक करने के लिए सीरीज बनाने की भी होती है सीरीज बनाने की मैंने आपको बता रखी है वीडियो वो भी आप देख सकते हैं मेरी और अदर अदर वीडियो में तो इससे ये कुल के अलग हो जाएगी और यह आपकी मोटर चेंज हो जाएगी और जैसे आप दोबारा से लाएँगे देखिए है तो फिर ही मोटर फूकी भी नहीं है बस इसमें क्या दिक्कत है ये प्रेशर नहीं बनाती जैसे कि मैं कपड़े डालो तो ये उठती नहीं है यानी कि वो घूमती नहीं है घुमाना पड़ता हाथ से वो कई बार रुक जाती चलते, चलते चलते तो दोस्तों ख़त्म करता मैं अपनी वीडियो धन्यवाद